हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल क्वेश्चनोलॉजी। कैसे हो दोस्तों आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों मैं टॉपिक करा रहा था इंजन संरचना। ठीक है, इंजन संरचना किसके लिए? एएलपी वालों के लिए। जो भी बच्चे एएलपी का फॉर्म भरेंगे उनके लिए, यानी कि आरआरबी में जो भी वैकेंसी आएगी, ट्रेड सीबीटी 2 में जो भी ट्रेड हीट इंजन का डालेंगे, या ट्रैक्टर मैकेनिक, मोटर मैकेनिक, डीजल मैकेनिक या ऑल ऑटोमोबाइल ट्रेड से संबंधित जो भी बच्चे सीबीटी 2 का एग्ज़ाम देंगे उनके लिए मैं ये वीडियो कवर करा रहा हूँ, जिसका टॉपिक का नाम है इंजन संरचना। और सब टॉपिक है आज का इसमें पिस्टन, पिस्टन रिंग तथा पिस्टन पिन। तो उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आज तक आरआरबी में पूछे गए हैं और जिनके आने की ज़्यादा संभावना है उनको मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। अगर इसके 3 पार्ट मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, आई बटन पर क्लिक करके आप लोग देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा। किस प्रकार के कंबसन चैम्बर में कॉनकेव हेड पिस्टन का प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है सॉलिड इंजेक्शन, मैकेनिकल, स्विरल चैम्बर या सेंटर स्फीयर। दोस्तों इसका आंसर रहेगा सॉलिड इंजेक्शन। कॉनकेव हेड का प्रयोग सॉलिड इंजेक्शन प्रकार के चैम्बर में किया जाता है। दोस्तों अगर पूछे कि कंबसन चैम्बर कितने प्रकार के होते हैं, यूजुअली जो ज़्यादा यूज किया जाता है वो 5 प्रकार के कंबसन चैम्बर का प्रयोग किया जाता है। पहला है सॉलिड इंजेक्शन, दूसरा है एयर सेल, तीसरा प्री इग्निशन चैम्बर, और फोर्थ रहेगा हमारा स्पर्ल चैम्बर, और फिफ्थ रहेगा हमारा सेंटर स्फीयर चैम्बर। ये 5 प्रकार के यूजुअली प्रयोग किए जाते हैं। और बात अगर करें हम सॉलिड इंजेक्शन, ये होता क्या है? दोस्तों इस विधि में क्या होता है कि कॉनकेव हेड चैम्बर का प्रयोग किया जाता है सॉलिड इंजेक्शन में। ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि एकल एक्टिंग सिलेंडर में पिस्टन का ब्रेकिंग सिस्टम का वापसी मूवमेंट निर्भर करता है। किस पर वापसी मूवमेंट निर्भर करता है? ऑप्शन है स्प्रिंग बल, आंतरिक बल, स्प्रिंग तनाव या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर रहेगा इसका स्प्रिंग बल। स्प्रिंग बल पर निर्भर करता है। फ्रेंड्स अगर स्प्रिंग की डिज़ाइन की बात किया जाए, स्प्रिंग का डिज़ाइन इस प्रकार बनाया जाता है कि जब पिस्टन उच्च गति के साथ अपनी जो पुरानी स्थिति पर आने के लिए तत्पर रहे, तो उसी प्रकार की डिज़ाइन का बनाया जाता है ये स्प्रिंग। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कास्ट स्टील पिस्टन के अलॉय में कौन सी मिश्र धातु होती है? ये क्वेश्चन दोस्तों ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का पूछा गया है, 2016 में पूछा गया था। देख लीजिए कितना आसान क्वेश्चन है। तो मिश्र धातु पूछी गई है, तो इसमें कॉपर इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन था गजन पिन का उपयोग होता है। ये एएलपी में अजमेर में पूछा गया था। एएलपी अजमेर में पूछा गया है कि गजन पिन का उपयोग होता है, कहाँ होता है? मुख्य गियर और कैम्पशाफ्ट को जोड़ने के लिए, पिस्टन और पिस्टन रोड को जोड़ने के लिए, पिस्टन और कनेक्टिंग रोड को जोड़ने के लिए, कनेक्टिंग रोड या क्रैंकशाफ्ट को जोड़ने के लिए। तो सही आंसर होगा इसका पिस्टन और कनेक्टिंग रोड को जोड़ने के लिए गजन पिन का प्रयोग किया जाता है। इस गजन पिन को एक अन्य नाम से जानते हैं, दूसरा नाम है इसका रिस्ट पिन के नाम से भी इसको जाना जाता है। और ये किस चीज़ की बनाई जाती है? तो बता दें इसकी, ये स्टील की बनाई जाती है। इसकी सतह पर केस हार्डनिंग की जाती है। क्या करते हैं? केस हार्डनिंग करके बनाया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न हमारा है पिस्टन के तल की रिंग को किस नाम से जानते हैं? ये क्वेश्चन एएलपी बेंगलुरु में पूछा गया था कि पिस्टन के बॉटम रिंग को क्या कहते हैं? ऑयल रिंग, खुरचक रिंग यानी स्क्रैपर रिंग, प्रेशर रिंग या इनमें से कोई नहीं। तो पिस्टन के बॉटम रिंग को ऑयल रिंग के नाम से जानते हैं। पिस्टन रिंग जो है 2 प्रकार के होते हैं। ऑयल रिंग का क्या काम होता है?
कि ये ऑयल को सिलेंडर में जाने से बचाता है, बहाव को यानी कि कंट्रोल करता है, कंबशन चैम्बर में जाने से रोकता है। इसमें 2 कंप्रेसर पिस्टन जो है, जैसे पिस्टन है, पिस्टन के ऊपर 2 कंप्रेशन रिंग लगी होती है और एक नीचे जो है, नीचे वाली लगी होती है, उसको ऑयल रिंग के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन, स्टीम पिस्टन में कौन सी पैकिंग का प्रयोग किया जाता है? ये भी क्वेश्चन दोस्तों ALP में पूछा गया था, चंडीगढ़ जोन का। स्टीम पिस्टन में कौन सी पैकिंग का प्रयोग किया जाता है? तो कास्ट आयरन की पैकिंग का प्रयोग किया जाता है। इन पैकिंग का प्रयोग क्यों होता है? पैकिंग का प्रयोग क्यों करते हैं? ताकि जो 2 पार्ट होते हैं ना, उनके बीच के लीकेज को रोकने के लिए पैकिंग का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, पिस्टन हेड डैश के लिए गुंबदाकार है। ऑप्शन ए, वायु फ्यूल मिश्रण को सही तरह से मिलाने में मदद करने के लिए, उत्पादन को सरल बनाने के लिए, संतुलन के लिए, या क्रैंक शाफ्ट के चाल को बढ़ाने के लिए। तो दोस्तों पिस्टन हेड वायु फ्यूल मिश्रण को सही तरीके से मदद मिलाने के लिए गुंबदा आकार का बनाया जाता है। जैसे इसमें एयर आती है और फ्यूल आती है ना, तो उसको सही तरह से मिक्स करता है। जब एयर और फ्यूल आती है तो उसकी डायरेक्शन लगातार बदलती रहती हैं, जिससे कि वो आपस में अच्छी तरह मिक्स हो जाता है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम पिस्टन के एलॉय में कौन सी मिश्र धातु होती है? ये भी क्वेश्चन दोस्तों 2 जोन में पूछा गया था, ALP के, रांची और भुवनेश्वर के। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एल्यूमिनियम, कॉपर और टिन। दोस्तों ये टिन ऐसे होगा। अगर बात करें एल्यूमिनियम, तो 91% एल्यूमिनियम, 2% टिन और 7% कॉपर इसमें रहती है मिश्र धातु में। तो आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिस्टन अपने स्ट्रोक में सिलेंडर के अंदर जिस चरम बिंदु तक जाता है वह बिंदु क्या कहलाता है? आपको बताना है दोस्तों कि TDC ऑप्शन है, BDC है, थ्रो है या बोर है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका आंसर होएगा ऑप्शन नंबर बी। नीचे पूछा है ना इसने कि नीचे जब पिस्टन जाता है तो उसको क्या कहते हैं? तो BDC और ऊपर होता है TDC, यानी कि बॉटम डेड सेंटर। इसका सही आंसर होगा बॉटम डेड सेंटर। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि पिस्टन डिस्प्लेसमेंट के लिए कौन सही है? ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसके आने की चांस बहुत हैं। ठीक है, तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए कि पिस्टन डिस्प्लेसमेंट के लिए कौन सा फॉर्मूला सही लगेगा। π/4 इंटू D² है दोस्तों ये, और ये L है। तो इसका यही आंसर सही होगा, π/4 गुना D² इंटू L। जहाँ पर D क्या है? व्यास है, किसमें? मीटर में। V क्या है? स्वेफ्ट वॉल्यूम है। ठीक है, पिस्टन डिस्प्लेसमेंट VS से इसको प्रदर्शित करते हैं। और L क्या है? स्ट्रोक लेंथ, ये भी मीटर में होगी दोस्तों। तो इसकी यूनिट आपको याद रखनी है, किस में होता है? मीटर में। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसका आंसर होएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि पिस्टन के TDC पर पहुंचने के बाद पिस्टन के ऊपर के स्थान के आयतन को क्या बोलते हैं? तो उसके आयतन को क्लियरेंस वॉल्यूम कहा जाता है। जब ये सिलेंडर है दोस्तों, जब पिस्टन यहाँ पर आता है ना, ये पिस्टन है, तो जो इस वॉल्यूम की बात कर रहा है, तो ये वॉल्यूम क्या होगा? क्लियरेंस वॉल्यूम कहलाती है TDC पर पहुँचने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिस्टन के TDC से BDC के बीच चूसित यानी जो गैस का आयतन होता है वो क्या कहलाता है? स्विफ्ट वॉल्यूम, क्लियरेंस वॉल्यूम, ए और बी, या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर रहेगा इसका स्विफ्ट वॉल्यूम। यानी कि पिस्टन के जब TDC से BDC के बीच जितनी भी गैस होती है उसको, उसके आयतन को क्या कहते हैं? स्वेप्ट वॉल्यूम। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से होता है, कम होता है, ज़्यादा होता है, बराबर होता है, या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों जाहिर सी बात है, पिस्टन का व्यास सिलेंडर से कम ही होगा, क्योंकि जब
पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से क्या होता है, अधिक होता है, कम होता है, बराबर होता है? तो इसका कम ही होगा, क्योंकि जब पिस्टन का व्यास हीट के संपर्क में आता है तो उसमें उसके धातु में फैलाव की प्रकृति होती है। अगर इसको कम नहीं रखेंगे तो सिलेंडर पिस्टन में जाम हो जाएगा उसमें प्रसार के कारण, ठीक है। तो इसलिए इसका व्यास कम रखा जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, पिस्टन रिंग के दोनों सिरों के बीच कुछ गैप होता है, उसे पिस्टन रिंग गैप कहते हैं। तब इस गैप की चौड़ाई कितनी रखी जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, और ये टेक्निकल यूपी SSC में पूछा गया क्वेश्चन है। इसका आंसर रहेगा 0.178 से लेकर 0.55 mm तक इसके गैप होती हैं। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और हमारा शायद आज का लास्ट क्वेश्चन है, कि निम्नलिखित में गजन पिन किसको कहते हैं? गजन पिन के बारे में बताना है, किसको कहते हैं कि वो पिस्टन पिन को ही गजन पिन के नाम से जाना जाता है, या इसको रिस्ट पिन, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में बताया था मैंने, रिस्ट पिन के नाम से भी जानते हैं। इसका काम क्या होता है कि कनेक्टिंग रोड का जो छोटा सिरा होता है, छोटे सिरे पर जो पिस्टन होता है उसको पिस्टन पिन के माध्यम से जोड़े रखने का काम इसका ही होता है। तो गजन पिन को पिस्टन पिन के नाम से जानते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ठीक है। और कुछ कमी लगी हो तो आप लोग कमेंट में सुझाव दे सकते हैं, ताकि मैं उसको आगे दूसरी वीडियो में कवर कर सकूँ सही तरीके से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।